भाई साहब, अगर शहर की लड़कियां अपने बच्चों को सुलाती हैं तो एक प्यारा सा लोरी सुनाएंगी। चंदनिया छुप जाना रे, पल भर में दिख जाना रे, नींद आंखों में आए, मेरी बेटी सो जाए। वहीं भाई साहब गांव की लड़कियां, बिल रे बिलार बनताले से, तो के भुजम मसाले से, हथवा गोड़वा बिलरिया के दे, कच्ची मछरिया बाबू खाई, उलुल पुलुल पुल पाकेला, चिल्लर खोईचा नाचेला। सुजा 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 सुजा, देखो आवती है बिलरिया, आवती है बिलरिया। ए बिलार तू कहाँ रहलू है बाबू, हमार सूती गई।